कोरोना वायरस से उत्पन्न हुई स्थिति है उसके मद्देनज़र चंबा ज़िला में भी और सरकार के निर्देशों के अनुसार हमारे जितने लोग फ्लू ओपीडीज़ में आते हैं उन पे रैंडम आधार पे हम 3 से 5 लोगों की रोज़ सैम्पलिंग करते हैं। इसके अतिरिक्त जो 3 से 10 अप्रैल के दौरान हमारा एक्टिव केस फाइंडिंग कैंपेन चला था, उसमें जितने भी व्यक्ति इन्फ्लुएंजा लाइक इलनेस के आए थे उनमें से उनका घर में इलाज किया गया था और बहुत से लोग उसमें से ठीक भी हो गए हैं। मगर कुछ जो हमारे हॉटस्पॉट जोन्स हैं, कंटेनमेंट जोन्स जो हैं, उनमें हम ACF कैंपेन के माध्यम से ऐसे लोगों की पहचान कर रहे हैं और रोज़ हम हर ब्लॉक से या एक रोस्टर के आधार पर डिफरेंट ब्लॉकों से सैंपल रैंडम आधार पर उठा रहे हैं और उनकी जाँच करा रहे हैं। कल भी 14 ऐसे सैंपल्स की जांच टांडा में की गई, नेगेटिव आए, परसों भी नेगेटिव आए थे। आज भी 14 सैंपल जो कल भेजे हैं उनकी रिपोर्ट आना अपेक्षित है और आज हम 3-4 ब्लॉकों से और फ्लू क्लिनिक से मिला के प्रयास कर रहे हैं कि 25 के करीब ऐसे रैंडम सैंपल हम उठा पाएँ। ये उन व्यक्तियों में सैंपल के लिए जाएंगे जिनमें खांसी, जुकाम या सांस फूलने की शिकायत है, या कुछ व्यक्ति जो हमारे मेडिकल कॉलेज में जो दाखिल हैं जिनमें सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इलनेस, मतलब जिनमें खांसी बुखार के साथ सांस लेने में तकलीफ़ ज़्यादा है, ऐसे व्यक्तियों के सैंपल जो उठाए जाएंगे। इसके आधार पर हम फिर ये देख पाएंगे कि हमारे ऐसे लक्षण वाले व्यक्तियों में कोरोना के जो सबूत हैं वो नहीं है।